हाय गाइस, कैसे हो आप सब। आज जब मैं ऑफिस से आई ना, मुझे चाय के साथ कुछ चटपटा खाना था, तो सोचा चलो प्याज के पकौड़े बनाते हैं। पता नहीं कितने टाइम बाद मैं प्याज के पकौड़े बना रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने प्याज को लंबाई में काटा, उसकी एक एक लेयर को मैंने अलग किया है। उसमें हरी धनिया और हरी मिर्च ऐड करा है। यहाँ पे मैंने बेसन ऐड करा है। उसके बाद नमक, लाल मिर्च और हल्दी ऐड कर दी है। यहाँ पे मैं चुटकी भर खाने वाला सोडा, जिसे बेकिंग सोडा भी कहते हैं, वो ऐड किया है। और यहाँ पे मैंने 1 चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड करा है। उसकी जगह आप चावल का आटा भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका बैटर बनाना है। और यहाँ मैंने चाय भी बनने रख दी है, क्योंकि चाय के बिना पकौड़े मज़ा नहीं आती है ना। तो बस यहाँ पे हमारे जो पकौड़े हैं वो भी अच्छे से मैंने फ्राई कर लिए हैं, चाय भी बन गई है। और इसको और भी टेस्टी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चाट मसाला इसके ऊपर डाल दिया है। और बस आप इंजॉय करिए। बाय बाय।